नागपूर शहरात वाहन चोरीच्या वाढत्या घटनांमध्ये पोलिसांनी मोठा खुलासा केला आहे एका विधी संघर्ष बालकांसह वाहन चोरणाऱ्या टोळीला नागपूर पोलिसांनी अटक केली असून तब्बल पाच दुचाकी हस्तगत करण्यात आले आहेत आरोपींनी नागपूर आणि सावनेर भागात चोरीच्या विविध गुन्हे केल्याचे उघड केले आहेत हा सगळा प्रकार नेमका काय आहे पाहूया आमच्या विशेष रिपोर्टमध्ये नागपूर शहरात वाहन चोरीच्या घटनांमध्ये वाढ होत असताना सीताबर्डी पोलिसांनी एक मोठी कारवाई करत वाहन चोरांची टोळी गजाड केली आहे गुप्त माहितीच्या आधारे पोलिसांनी अमरावती रोड महाराजबाग समोर एका संशयित तीस रोखले त्याच्याकडे असलेल्या मोफेडबाबत विचारणा केली असता तो एक वाहन चोरी चोळीचा सदस्य असल्याचे उघड झाले तपासादरम्यान आरोपीने आपल्या साथीदारासह नागपूर आणि सावनेर भागात चोरीच्या पाच दुचाकी लंपास केल्याची कबुली दिली या वाहनांची एकूण किंमत जवळपास दोन लाख तीस हजार रुपये इतकी आहे तसेच आरोपींनी सावनेर येथे घरपोडी करून चोरी केल्याचीही कबुली दिली आणि त्यामधील मुद्देमाल अद्याप जप्त करण्याचे काम सुरू आहे पोलिसांनी या प्रकरणात मुख्य आरोपी कुणाल किसनराव बने वय वर्ष तीस राहणार रामबाग नागपूर आणि एका विधी संघर्षग्रस्त बालकाला अटक केली आहे सदर कारवाई नागपूर शहराच्या गुन्हे शोध पथकाने तडाके बंद पद्धतीने पार पाडली आज मै और मेरे साथ डीपी पथक के अमलदार इनके साथ में हम पेट्रोलिंग कर रहे थे एरिया में तब पेट्रोलिंग करते समय हमें अमरावती हम रोड महाराज बाग के सामने एक पैदल स्कूटी लेकर जाने वाला कम उम्र का बच्चा दिखा उसके पास रुके उसके उसको उसके पास के गाड़ी के बारे में पूछे तो उसने उड़ा उड़ो की उत्तर दे दिए और हमने गाड़ी के कागजात तो उसको पूछा तो उसने कागजात है नहीं ऐसे बोला तो उसको हमने ताबे में लेके उसको पुलिस थाने लाए उसको अधिक पूछा और जानकारी लेने की कोशिश की तो उसने ये कहा कि उसने और उसका साथीदार कुनाल बने इन्होंने सावनेर से ये गाड़ी चुरा के लाया है दूसरी और चुरा के लाया है और उसने का पेट्रोल ख़त्म हुआ है ऐसा उसने बोला उसके बाद हमने कुणाल बने को कुणाल बने की जा करके उसको ताबे में लिया उसके पास एक गाड़ी मिली उसके बारे में कुणाल बने को पूछा तो उसने भी कोई जानकारी नहीं दी गाड़ी के बारे में तो हमने उसको भी ताबे भी लिया और पुलिस थाने गाड़ी के साथ लेके आए उसने तब बताया जब हमने और तकीक़ात की तो उसने बताया कि ये गाड़ी उसने अजनी पुलिस थाने के अंदर से चुराया था वो गाड़ी लेके ये दोनों सावनेर गए सावनेर जाके सावनेर में उनके दो दोस्त थे उनके पास गए उनके साथ एक घरपूरी की सावनेर में घरफूड़ी करने के बाद वहाँ से एक गाड़ी चुराए ये दोनों ने और वहाँ से नागपुर आए नागपुर आने के बाद मालूम है इसके बारे में ये संपूर्ण कार्यवाही में पांच गाड़ियाँ हैं जो हमारे पुलिस स्टेशन की चार गाड़ियाँ हमारे पुलिस स्टेशन की दो गाड़ियां एक अजनी पुलिस स्टेशन की एक लकड़गंज पुलिस स्टेशन की एक सावनेर पुलिस स्टेशन की और इनका कहना है आ, आरोपी कुणाल बने का कहना है कि उन्होंने चारों ने मिलकर आ, सावनेर में घरफोड़ी की थी उस उन्होंने वैसी कबूली दी है हमने सामने से संपर्क किया तो वहाँ पे घरपूरी हुई वाली है तो आगे की जांच चालू है इस कार्रवाई के दरम्यान हमने पांच गाड़ी जब्त की है और एक घरपूरी का मालूम मिला है मालूम दो लाख इस कारवाई के दरम्यान दो लाख तीस हजार कमाल जप्त किया गया है ये कारवाई हमारे वरिष्ठ अधिकारी के मार्गदर्शन पे मार, मार्गदर्शन में हमारे टीम के वा, वाल्दे मेजर प्रशांत प्रशांत भोयर चेतन शेंडे और आबा मुंडे इन सब अमलदार के साथ मिलकर की है नागपूर शहरातील वाहन चोरीच्या घटनांवर अंकुश ठेवण्यासाठी पोलिसांनी मोठे पाऊल उचलले आहेत पण शहरातील गुन्हेगारी रोखण्यासाठी नागरिकांनी हे सतर्क राहण्याची गरज आहे जर कोणाला संशयास्पद हालचाली दिसल्या तर तात्काळ पोलिसांना संपर्क करा साथी पाहत रहा, सिटी न्यूज